यहाँ का भी उतारना, उधर छेड़े का भी उतारना। हरिद्वार अहमदाबाद एक्सप्रेस और मेरा नंबर चाहिए तो नंबर भी लेके जाना। गाड़ी नंबर 19005 बांद्रा टर्मिनस जामनगर इंटरसिटी एक्सप्रेस सरसाना निर्धारित समय पर आगे रही ट्रेन सांची 5 प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर पहुंचने वाली सभ्यता ट्रेन कृपया ध्यान दीजिए। गाड़ी नंबर 19005 बांद्रा टर्मिनस जामनगर इंटरसिटी एक्सप्रेस अपनी निर्धारित समय पर चल रही है। यहाँ शाम 5